हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक अगेन टू माय यूट्यूब चैनल जीके 360 टिप्स एंड ट्रिक। आज मैं आप लोगों के लिए एक और नया वीडियो लेके आया हूँ ट्रिक्स के ऊपर। और इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे किस ट्रिक के बारे में। वो कंट्रीज़ जो हमारे इंडिया की देश को टच करती हैं, ठीक है। और उसकी ट्रिक क्या है हमारी, BACHPAN, बचपन में MB और A। ये N है, अच्छे से लिख देता हूँ एक बारी और ताकि आप लोगों को क्लियर रहे। ओके, क्या है, बचपन में MBA। B4 क्या आ जाएगा इसमें हमारा, बांग्लादेश। ठीक है। C4 क्या आ जाएगा हमारा, चाइना। P4 पाकिस्तान। ओके। M4 म्यांमार। ओके। B4 फिर क्या आ जाएगा हमारा, भूटान। BHUTA। एंड लास्ट A4 क्या आ गया हमारा, अफगानिस्तान। ठीक है, ये होगी हमारी सबसे पहली ट्रिक। और वो क्या है हमारा, वो देश जो हमारे इंडिया की बाउंड्री के साथ अपनी सीमा को जोड़ते हैं। क्या ट्रिक है, बचपन में MBA। बहुत ही फेमस ट्रिक है, आपने हर जगह सुनी होगी। B4 बांग्लादेश। C4 चाइना। P4 पाकिस्तान। M4 म्यांमार। B4 भूटान। A4 अफगानिस्तान। और ये ट्रिक किस तरह है कि कौन सी सीमा सबसे ज़्यादा अपनी वो जो क्या बोलते हैं बाउंड्री को टच करता है। जैसे बांग्लादेश सबसे ज़्यादा करता है, चाइना फिर उससे ज़्यादा थोड़ा कम करता है, पाकिस्तान उससे थोड़ा कम करता है, म्यांमार उससे कम, भूटान उससे कम और अफगानिस्तान सबसे कम करता है। ओके, तो पहली ट्रिक हमारी कंप्लीट होगी, बचपन में MBA, ये आप याद कर लेना। सेकेंड ट्रिक की तरफ चलते हैं, वो होगी हमारी कौन सी, बैटल ऑफ बाबर्स। बैटल्स ऑफ बाबर कैसे आएगा उसको, पानी, पानी, खाना, चंदेरी। चंदेरी अच्छे से लिख देता हूँ, चंदेरी। चंदेरी और घाघरा, G-A-G-R। ओके, पास से क्या हो गया, बैटल ऑफ पानी पत। ओके, खा से बैटल ऑफ खानवा, खान वा। च से बैटल ऑफ चन देरी और घा से बैटल ऑफ
घाघरा। ठीक है, ये हमारी वो ट्रिक है जो हमको याद कराएगी कि बाबर ने कहाँ कहाँ पे किस किस के साथ बैटल और कब कब लड़ी है। तो ट्रिक क्या है? पानी, खाना, चंदेरी और घाघरा। देखो इस कैसे रखोगे? पानी खाते हैं, पानी पीते हैं, मैंने पानी पिया, फिर मैंने खाना खाया, फिर मैंने चने खाए, तो चंदेरी चने से कर लेना रिलेटेड, और घाघरा। ठीक है, घाघर पानी वाली घाघर होती है, ऐसे याद कर लेना। पानी खाया, खाना खाया, चने खाए और घाघरा। तो बैटल ऑफ पानीपत, खानवा, चंदेरी, घाघरा कब कब हुई थी ये? 1526 में, 1526, 1527, 1528 और 1529। ठीक है, 1529। 8 मैं आपको अच्छे से लिख देता हूँ। 28, ठीक है, 1529। और 1530 में जो हमारे बाबर वो मर गया था। ठीक है, अब ये किसके साथ लड़ाई लड़ी थी इसने? इसको कैसे याद रखोगे आप? देखो ये पहले ही वो लिख रहे हैं, बैटल ऑफ पानीपत, बैटल बाबर, बाबर और बाबर लिखोगे, IRMA। ठीक है, सीक्वेंस में बता रहा हूँ, जिस तरह मैंने बताया ना, जैसे बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है, तो बैटल ऑफ खानवा, चंदेरी, घाघरा, इसी तरह यहाँ पे भी सीक्वेंस है। उस वहाँ पे मैंने यूं उसमें लिखा था, क्या बोलते हैं अपना, वर्टिकली, यहाँ पे मैं हॉरिजॉन्टली लिख रहा हूँ। ठीक है, I4 क्या हमारा? इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोधी। पता नहीं क्या हो रहा है, एक तो राइटिंग भी बड़ी बुरी है, ऊपर से हाथ भी ऐसे ऐसे लगी जा रहा है। इब्राहिम लोदी। ठीक है, आर से क्या हो गया हमारा? राणा सांगा, राणा सांगा। ओके, एम से क्या हो गया हमारा? मेदिनी राव, मेदिनी राव। और ए फॉर अफगान्स। तो ये आपकी ट्रिक होगी पूरी की पूरी कंप्लीट। कौन सी? बाबर किन किन के साथ लड़ाइयाँ लड़ा है। क्या ट्रिक है? पानी, पानी पिया, खाना खाया, चने खाए और घाघरा। बैटल ऑफ पानीपत, बैटल ऑफ खानवा, बैटल ऑफ चंदेरी, बैटल ऑफ घाघरा कब कब हुई? 1526 में, 27 में, 28 में, 29 में और 1530 में बाबर मर गया था। ठीक है, आगे किस किस के साथ हुई हैं? जो बाबर था, सबसे पहले मेरी जो बैटल ऑफ पानीपत थी उसने लड़ी थी किसके साथ? इब्राहिम लोदी के साथ। खानवा की लड़ी है किसके साथ? राणा सांगा के साथ। ओके, चंदेरी की मेदिनी राव, और जो हमारी लास्ट थी, पानी, खाना, चंदेरी, घाघरा, अफगान के साथ। ओके, ये हमारी ट्रिक होगी सेकंड, जो कि काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जाती है। ओके, इसको आप स्पेशली कर लेना। नेक्स्ट ट्रिक की तरफ चलते हैं। वो कौन कौन सी ट्रिक है हमारी? वो ट्रिक है आपकी, कौन कौन सी कंट्रीज है, ठीक है, जो सराउंड करती है किसको? रेड सी को। किसको? रेड सी को। किस किस कंट्री ने रेड सी को घेर के रखा हुआ है? तो क्या उसकी, उसका क्या है वो हमारा नोमनिक? DESSEY। क्या हो गया? देसी। डी फॉर डिजिबुटी, डीजी बूटी। ई फॉर अरेथ्रा, डिजिबुटी, अरिथ्रा। फिर ई से इजिप्ट, देन सूडान,
और लास्ट सऊदी अरब, सऊदी अरेबिया। सिंपल। ये वो कंट्रीज हैं जिन्होंने रेड सी को घेर के रखा है। तो कौन कौन सी है? डिजिबूटी, अरित्रा, इजिप्ट, सूडान और साउथ सूडान। ये आपकी ट्रिक होगी थर्ड। अब चलेंगे हम कौन सी ट्रिक के ऊपर? फोर्थ। तो फोर्थ ट्रिक हमारी क्या बोलती है? फोर्थ ट्रिक आप याद कर लो। पासिस की ऑक्यूपाइड ट्रिक नहीं, सिक्स शेड्यूल में कौन कौन सी स्टेट्स है, ये ट्रिक याद करो पहले। सिक्स शेड्यूल में कौन कौन सी स्टेट्स हैं? जो हमारा सिक्स शेड्यूल है ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, कौन कौन सी स्टेट्स हैं सिक्स शेड्यूल में हमारे? सबसे पहली स्टेट कौन सी हमारी? उसकी ट्रिक क्या है? अमित, रिया, मेघालय गए। कहाँ पे गए? मेघालय, मेघालय गए। बस, खत्म। ए फॉर असम आ जाएगा, ठीक। एम फॉर मिजोरम आ जाएगा, मिजोरम। टी फॉर ट्री, ये है TRI, ठीक है, त्रिपुरा। और लास्ट को समझ गया हमारा मेघालय। तो वो तो हमारी है ही लिखी हुई है। तो सिंपल से कितनी स्टेट है? एक दो तीन चार पांच स्टेट्स आती हैं, ठीक है। कैसे याद रखनी है? अमित, रिया, मेघालय, गे। ए फॉर असम, एम फॉर मिजोरम, त्रि फॉर त्रिपुरा और और साथ में मेघालय। तो ये हमारी होगी वो स्टेट्स जो हमारे सिक्स शेड्यूल में मेंशन की गई हैं। कभी क्वेश्चन आपको कैसे पूछेगा? विच अमंग द फॉलोइंग स्टेट लाइज इन द सिक्स शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन? तो क्या है आपके? असम, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय, ठीक है। अगला पासिस मैं करवा देता हूँ आजकल आपको, ठीक है। यार ये देखो, वेदास को याद रखने की ट्रिक पता क्या है? वेदास को याद रखने की ट्रिक क्या है? जो हमारे वेद है ना, वेदास ट्रिक क्या है हमारी? राइसा, RYSA, राइसा। आर फॉर ऋग्वेद, ऋग्वेदा। वाई फॉर यजुर्वेद, ठीक है। एस फॉर सामवेदा। और ए फॉर क्या हमारा? अथर्ववेदा, ठीक है ना। ऋग्वेद, यजुर्वेद, साम एंड अथर्ववेद। और जो पहले तीन वेदास हैं, ये जो हमारे में कौन से? ये वाले जो पहले तीन वेद हैं, इनको क्या बोलते हैं? इनका कम्बिनेशन क्या बोलते हैं? इनके कम्बिनेशन को बोला जाता है क्या? ट्राई वेदा, वेदा। सिंपल सी बात है। वेदा की ट्रिक राइसा, ऋग्वेद, यजुर्वेद, साम अथर्ववेद और कम्बिनेशन ऑफ फर्स्ट थ्री, जो ऋग्वेद यजुर सामवेद को जो हमारा कम्बिनेशन को बोलते हैं क्या? ट्राई वेदा। नेक्स्ट ट्रिक की तरफ चलते हैं। वो हमारी लास्ट ट्रिक होगी आज की, जो कि आपकी बेस्ड होगी किस चीज़ के ऊपर? पासिस के ऊपर, ठीक है। देखो, सिक्किम के कौन कौन से पासिस हैं? अगर बात करते हैं किसकी? सिक्किम के। एक मिनट। सिक्किम, तो क्या ट्रिक है? सिक्किम पर नाज, सिक्किम पर नाज। तो ना से क्या हो गया हमारा? ना से क्या हो गया हमारा? नाथुला,
ना थुला पास, और जा से क्या होगा हमारा जीप ला पास। ओके, जीप ला पास। सिक्किम की ट्रिक होगी आपकी कंप्लीट। क्या है, सिंपल है। सिक्किम हमें तुझ पर नाज है, तो ना फॉर नाथुला, जो से जीप ला पास। नेक्स्ट कौन सी बताएं आपको, उत्तराखंड के। उत्तराखंड की ट्रिक क्या है, एक मिनट। उत्तराखंड की ट्रिक क्या है, माना नीति और लिपुला, लिपुला। तो कौन कौन से पास आ गए, मानस, मानस पास, नीति से नीति पास, और लिपू से लिपू लेखा पास। कौन सा पास, लिपू लेखा पास। सिंपल, माना नीति लिपू ला। ठीक है, या लिपू लेखा बोल लो, आप कुछ भी बोल लो। माना, माना नीति लिपू लेखा। मास, माना से हो गया मानस पास, नीति से हो गया नीति पास, लिपू से हो गया हमारा लिपुला पास। नेक्स्ट पास हमारा कौन सा होगा, अरुणाचल प्रदेश के। अरुणाचल प्रदेश के पास। तो अरुणाचल प्रदेश के पास हमारे कैसे हैं, कैसे आएंगे, एक मिनट, हमेशा अच्छे में दिक्कत होती है मेरे को। अरुणाचल प्रदेश के कौन कौन से पासेस है हमारे, ट्रिक क्या है, अरुण, अरुण ने बो दिया, बो दिया, बो दिया। ठीक है, अरु से हो गया हमारा क्या, अरुणाचल प्रदेशी। क्या हो गया, अरुणाचल प्रदेशी, अरुणाचल प्रदेश। दिया, दी से हो गया दीफूला पास, दीफूला पास। ठीक है, दीफूला पास। या से हमारा कौन सा हो गया, यंगम पास, यंगम पास। कौन सा हो गया, यंगम, YANGAM। और बी से कौन सा होगा हमारा, बॉमडिला पास, बॉमडिला पास। बस, अरुणाचल प्रदेश के पासेस भी होगी। अरुण ने बो दिया, अ से अरुण से अरुणाचल प्रदेश, बो से बोमदिला, डी से दिया से दी दीपुला, या से यंगम पास। ओके, नेक्स्ट कौन सा आ गया हमारा, मणिपुर का एक ही पास है जो फेमस है, वो तो मणिपुर का कौन सा हमारा, तुजू पास, तुजू पास। और एक काराकोरम पास है जो बहुत बारी पूछा जाता है, काराकोरम। यह पड़ता है हमारे लद्दाख वाली तरफ। ठीक है, ऐसे देखा जाए तो एक बनिहाल पास भी है। ठीक है,
वो भी है, वो जम्मू कश्मीर को श्रीनगर से जोड़ता है। करना होगा तो कर लेना वैसे। तो ये तो आप कर ही लेना ये वाले। और एक आपको करवाना है हिमाचल प्रदेश के पास। वो कौन कौन से हमारे हिमाचल प्रदेश के पास, हिमाचल प्रदेश वाले, ये भी पूछे जाते हैं कभी कभार, ठीक है। क्या है इसकी ट्रिक? रोहित बड़ा शर्मिला, श शर्मिला के स्पेलिंग क्या होते हैं? शर, ऐसे कर लो, शर्मिला है। रोहित से हो गया कौन सा हमारा? रोहतांग पास, रोहतांग पास। बाड़ा से हो गया बारालाचना पास, बारालाचला पास। और शर्मिला से क्या हो गया हमारा? शिपकला पास। हिमाचल प्रदेश के भी आपके पास कंप्लीट हो गए सारे के सारे। क्या ट्रिक बता दिए मैंने इसके लिए आपको? रोहित बड़ा शर्मिला है, हिमाचल प्रदेश के पासिस है। कौन कौन से? रोहित बड़ा हिमाचल, रोहित बड़ा शर्मिला है, ठीक है। रोहतांग पास, बारालाचला पास और शिपकला पास, ये आपके पासिस भी सारे के सारे खत्म हो गए हैं, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर लिख ही लो। कभी और पूछ लेता है क्वेश्चन में कि जम्मू को, ये रहा जम्मू, जम्मू को श्रीनगर, किससे? श्रीनगर से कौन सा पास जोड़ता है? तो उसका नाम क्या है हमारा? बनिहाल पास, बनिहाल बनिहाल पास, बनिहाल पास, ठीक है। अगर वो पूछ ले श्रीनगर से लद्दाख को कौन जोड़ता है, तो कौन सा हमारा? जोजीला, जोजीला पास, ये जेड है। उधर होता है जोजीला, जोजीला पास, ठीक है। बस ये चीज़ रखना है। इसके अभी रिक्वायरमेंट का वो, सॉरी क्या बोलते हैं, नुब्री वैली वाला है एक है, अब ठीक है। बट इंपॉर्टेंट जो है वो यही है। जम्मू को श्रीनगर से पूछेगा कौन सा पास जोड़ता है, तो बनिहाल पास। और श्रीनगर को लद्दाख से कौन जोड़ता है हमारा? जोजीला पास। तो आज की ट्रिक्स ये सारी की सारी मैंने आपको करवा दी हैं। इनको आप लोग रिवाइज करिए, पढ़िए। आई होप कि समझ आना चाहिए, क्योंकि माना चलो राइटिंग तो गंदी है, बट ये है कि मैं भूलता तभी हूँ ताकि आप लोगों को समझ आ जाए, ठीक है। तो सबसे पहले ट्रिक हमने कौन सी की है, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने ट्रिक वो की है उन कंट्रीज़ की जो अपनी सीमा रेखा को इंडिया की जो बाउंड्री के साथ जोड़ती हैं। कौन कौन से हैं? उसकी ट्रिक क्या है? बचपन, क्या है? बचपन में MBA, ठीक है। क्या ट्रिक है? बचपन में MBA। बी से हो गया हमारा बांग्लादेश, सी से हो गया हमारा चाइना, पी से हो गया हमारा पाकिस्तान, ठीक है। सॉरी इसमें एक और थी, ओहो, एम से म्यांमार, कोई बात नहीं मैं आपको करवा देता हूँ। बी से भूटान और ए से अफगानिस्तान। इसमें एक और ऐड कर लेना, नेपाल। इसको तो हम भूल ही गए, अपने नेपाली भाई तो हम भूल ही गए, नेपाल, ठीक है।
पाल। हो जाता है यार कभी कभी। ठीक है, नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। बैटल ऑफ बाबर। बाबर ने कौन कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी हैं? तो ट्रिक क्या है? पानीपत, पानी, खाना, चंदेरी, घाघरा। ठीक है, क्या ट्रिक है? पानी, खाना, चंदेरी, घाघरा। बैटल ऑफ पानीपत, बैटल ऑफ खानवा, बैटल ऑफ चंदेरी, बैटल ऑफ घाघरा। तब कब हुई है? 1526 में, 27 में, 28 में, 29 में और 1530 में जो बाबर था ये मर गया था। किसके साथ हुई है? उसकी ट्रिक क्या है? इरमा। क्या है इसकी ट्रिक? इरमा। ये रखना आपको, इरमा। ठीक है, ताकि आई फॉर इब्राहिम लोदी, आर फॉर राणा संगा जी और मेदिनी रॉय एंड अफगान के साथ हुई थी इसकी लड़ाइयाँ। ठीक है, नेक्स्ट ट्रिक की तरफ मूव करते हैं। वो कौन सी थी? कौन कौन सी कंट्रीज हैं जिन्होंने रेड सी को घेर के रखा है? तो कौन कौन सी हमारी? इसकी ट्रिक क्या है? DESSEY। ठीक है, DC, DESSEY। डी से डिजिबुटी, ई से एरिथ्रा, ई से इजिप्ट। ठीक है, एस से सऊदी अरब और एस से सूडान। ये होगी हमारी रेड सी को घेरने वाली कंट्रीज। अब सिक्स शेड्यूल में हमारी कौन कौन सी स्टेट्स आती हैं? तो वो कौन सी है? उसकी ट्रिक क्या है? अमित, रिया, मेघालय, गे। तो ए फॉर असम। ठीक है, ए फॉर असम। मी से हो गया मिजोरम, त्रि से हो गया त्रिपुरा, TRI है ना, और मेघालय तो लिखा ही है मेघालय। तो कितनी स्टेट्स हैं? 1 2 3 4 और ये अपना 5। ठीक है, 4 ही तो है यार, 5 क्यों? 4 ही तो है, 4 ही है, 5 नहीं 4 ही है, 4 स्टेट्स हैं, असम, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। शायद मैंने पीछे भी 5 ही बोला था। तो अगली ट्रिक की तरफ चलते हैं। वो कौन सी थी हमारी लास्ट? वेदास को याद, सॉरी वेदास वाली सेकंड लास्ट है। वेदास को याद करने की ट्रिक क्या थी हमारी? राइसा, RYSA। आर से ऋग्वेद, वाई से यजुर, एस से साम और ए से अथर्ववेद। और जो कॉम्बिनेशन है पहले 3 ट्राई जो वेदा इनको बोलते हैं क्या? ट्राई वेदा। कॉम्बिनेशन ऑफ फर्स्ट 3 वेदा को बोलते हैं क्या? ट्राई वेदा। ओके, नेक्स्ट की तरफ मूव करते हैं। वो कौन सी हमारी? पासिस। ठीक है, पासिस कौन सी ट्रिक थी हमारी? पासिस की सिक्किम की क्या? सिक्किम की पास की क्या ट्रिक थी? सिक्किम पर नाज। ना से हो गया नाथुला, ज से हो गया जीपला पास। पहली ट्रिक कंप्लीट। सिक्किम के 2 ही पासिस है मेन। उत्तराखंड के 3 है, माना, नीति, लिपुला। या लिपुला बोलो, लिपुलेखा बोल लो, जैसे भी आपको ठीक रहेगा। मैंने तो लिपुला से किया था। तो माना, नीति मानस पास, नीति पास और लिपुलेखा पास। अगला अरुणाचल प्रदेश के अरुण ने बो दिया। तो अरुणाचल प्रदेश अरुण से, बो से बोमडिला, डी से दिफुला, या से यंगम पास। या से कौन सा गया? यंगम पास। अगला अगला बस यही है आपके। मणिपुर के तुजू पास है और काराकोरम आपका लद्दाख में पड़ता है। ये 2 याद कर लेना। और हिमाचल प्रदेश के जो पास है उसकी ट्रिक क्या है हमारी? रोहित बड़ा शर्मिला है। तो डेट इज रोहित से रोहतांग पास, बड़ा से बड़ा लाचला पास, और शर्मिला से शिपकला पास। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द टूडे ट्रिक्स। तो आप इन लोगों को, इन ट्रिक्स को अच्छी तरह से आप लोग कर लीजिएगा और मैं फिर कल आपके लिए और नई ट्रिक्स लेके आ जाऊँगा। आप ये वीडियोस देख लेना, इतनी गारंटी है आपका स्टैटिक जीके का पार्ट कहीं नहीं जाएगा। स्टैटिक जीके और जनरल नॉलेज, इतनी गारंटी मैं आपको दे सकता हूँ। ठीक है, अगर किसी को पढ़ना हो लाइक मैथ के लिए और उसके लिए, तो मुझे बता देना। कुछ बहुत ही फेमस टीचर्स हैं जिनकी मैथ के कंसेप्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। और रीजनिंग के लिए भी मतलब कि मैं आपको पर्टिकुलर टॉपिक वाइज बता सकता हूँ कि इस चीज़ से ये टॉपिक पढ़ो। वो गारंटी है कि आपका एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ओके, थैंक यू वेरी मच। सो दिस इज़ ऑल अबाउट टुडे। अब आप लोग भी अपना पढ़िए और कोई क्वेरी होगी तो मुझे बता दीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।